और मनीष भाई कैसा है? क्या बात है, एकदम बढ़िया। और बाकी तेरा इंस्टाग्राम का आईडी पढ़ा मैंने, लिखा है मनसून राइडर, ऑफ राइडिंग, आई लव मनसून। हाँ, ऑफ राइडिंग तो तूने एक भी बार नहीं किया है, कुछ भी एड़ा बना था पब्लिक को। क्या बताओ अभी तुझे यार।